गाइस तो हमारा ट्रैक्टर बहुत ही खतरनाक वाला फंस चुका है, ये देख सकते हो, बहुत ही डेंजरस, वेरी डेंजरस गाइस। तो अभी वो आ रहा है हमारा ट्रैक्टर निकालने के लिए, ये देख सकते हो। और अभी ये बहुत ही खतरनाक फंसा है, इसे निकल ही नहीं रहा है, ये देख सकते हो। वाह, निकाल लेगा रे शिवम तू रे? हाँ निकाल लूंगा ना। अरे साले, बहुत ही खतरनाक गप चुका है गाइस, ये देखो, डेंजरस। अभी अपना आ रहा है शिवराज, ये देख सकते हो, उससे निकालेंगे, देखते हैं निकलता है।